क्या बोल रहा हूँ, ये भैंस बाल के मारा भैंस दे और फर्म यार। क्या सीसा जी, आओ डार्लिंग, सही बोलता है नू। हम क्या जाने कि आप सही कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, हमको डिस्टर्ब मत कीजिए, ठीक है? हमको मेकअप करने दीजिए। सर एक बात पूछे? औकात नहीं है तुम्हारे, लेकिन पूछो। सर इसका सांस चल रहा है, आप इसको बार बार बोल रहे हैं मरा हुआ है मरा हुआ है, हमको ये कुछ बात हजम नहीं हो रहा है। एकदम परफेक्ट परफेक्ट बोले हो तुम। गया इधर आओ, साइड में इधर आओ। वहां चलो वही बार से टोनी के नौटंकी देखा था नहीं भाई। क्या हाथ मारा है इसको? गया गया का गया गया हम लार के गया हमारा भांजू के तो तुम मुंह आते क्या हाथ छोड़ा है बताइए। मुझसे करोगे करेंगे।